अगर ये पायलट इसमें 100 दिन के लिए ट्रैप्ड रहा तो ये इसका क्या? मैं मजाक नहीं कर रहा। इस एयरप्लेन पर मैंने $25 लाख खर्च किए हैं और इसके अंदर जाने पर 100 दिनों का काउंटडाउन शुरू हो जाएगा। Oh my God! और अब क्योंकि इस 100 डे चैलेंज का पहला आवर शुरू हो चुका है तो क्यों ना हम इसमें कहीं घूम कर आए। हाँ चलो कहीं घूम कर आते हैं। देखते हैं ये सच में एक पायलट है या नहीं। क्या मतलब? अगर अरमांडो अगले 100 दिन इस प्लेन में निकाल सके तो ये हमेशा के लिए इसका हो जाएगा और फिर ये इसे दुनिया में कहीं भी ले जा सकता है।